रोजाना सिर्फ आधा चम्मच अजवाइन खाने से क्या होता है? सिर की जुएं खत्म हो जाती है, पेट के कीड़े मर जाते हैं, सीने के जलन खत्म हो जाती है, सर्दी जुकाम ठीक हो जाता है, जोड़े के दर्द में राहत मिलती है, पेट दर्द ठीक हो जाता है, गैस और कब्जी दूर हो जाती है, उल्टी और दस्त रुक जाते हैं, वजन घटाने में मदद मिलती है, त्वचा और बालों की समस्या दूर हो जाती है। इसलिए अजवाइन का सेवन अपनी नियमित रूप से करना शुरू कर दीजिए। अजवाइन बहुत ही गुणकारी है।